हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गाइस। आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर तमिल देख के समझ पाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी M52 डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी सैमसंग का M52 डिवाइस, आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक की तरह यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन भी लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हैं, उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर की आवाज़ है कम हो चुकी है, आ नहीं रही है। किसी भाई का सवाल सकता है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड है कम आ रहा है। या किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। कोई भी सवाल स्पीकर रिगार्डिंग इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जब आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है, फिक्स हो जाएगा। तो चलिए कैसे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ कम हो चुकी है, आ नहीं रही है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही है अपडेट आने के बाद आइए। तो होता क्या, जनरली सैमसंग के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ बग आए थे, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका स्पीकर में प्रॉब्लम आ रहा है या कोई अदर प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है अगर अपडेट में कोई प्रॉब्लम आई है तो। देन सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कैसे यहाँ पर आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस हेयरिंग एनहेंसमेंट पर क्लिक करोगे थोड़ा सा नीचे आना आपको, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर का सबसे नीचे, ठीक है। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट है, यहाँ से जनरली होता क्या है, आप एक स्पीकर को बंद कर सकते हो परमानेंटली। अगर आपके में एक ही स्पीकर है तो परमानेंटली बंद हो जाएगा, दो स्पीकर हैं तो आप एक को ही बंद कर पाओगे। तो आप चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में आवाज़ आने लगेगी। अब किसी भाई का सवाल होगा हमारा तो बीचों बीच में ऑलरेडी लगा हुआ है, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको करना क्या, एक बार लेफ्ट या राइट कर देना और बीचों बीच में दोबारा से लगा देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। जैसे आप इसे अपडेट कर दोगे यानी कि हिला दोगे और वहीं पर लगा देना। देन आपको सिंपली जाना है बैक। जैसे बैक आओगे, आप किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी साउंड कम आ रहा है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो सिंपली आपको किसी भी एक ब्राउजर पर जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही। देन उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है ऊपर की साइड, ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है वाटर से निकलता हुआ, इस पर आपको टैप करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर हैं और ऑनलाइन हैं, तो आपको ऐड को हटा देना है। और ये आपको दिखाई दे रहा है बॉक्स, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप जैसे ऐसे करके क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ या पानी वगैरह भरा होगा सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उस कंडीशन में प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसी पे क्लिक करने से ऑन होगा, इसी पे क्लिक करने से ऑफ होगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये थी कुछ सेटिंग। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक के देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।